कुछ ही दिन पहले इस विंडो एसी के अंदर हम काम करके गए और अभी देखिए इसके अंदर से कोई कोई का आवाज़ आ रहा है। इनको खोलने के बाद इनके पंखी को देखने लगे, सोचे कहीं कुछ फंस रहा होगा, जिसकी वजह से हम ऊपर से देख करके इसको सॉल्व कर देंगे, लेकिन कुछ दिखाई नहीं हमको। लगे जब हमको कुछ समझ में नहीं आया तो सोचे कि इसको नीचे उतार करके इनको बढ़िया तरीका से खोल के देखते हैं क्या है दिक्कत। ये विंडो एसी काफी हाइट पर लगा हुआ है। विंडो एसी तो जानते ही हैं कि कितना भारी होता है, इसको उतारने में जो हालत खराब हुआ क्या ही बताएं। नीचे उतारने के बाद ऊपर के पैनल को खोल करके हाथ से घुमा के देखे, नहीं आवाज कर रहा है। फिर इनके अंदर लाइन दे करके चलाए, फिर से कोकियाने का आवाज आने लगा। अब हम बताएं आपको इसके अंदर एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। भैया इनके मोटर का बूस्ट खराब हो गया। अब इस मोटर को हम बाहर निकाल लिए हैं, इनको रिपेयरिंग सेंटर पे ले जा करके दे देंगे। बूस्ट जब रिपेयरिंग करके दे देगा हमको तो ला के लगा देंगे।